तो गुड मॉर्निंग एवरीवन और आप सभी का फिर से स्वागत है एक और इंटरेस्टिंग वीडियो में। वैसे ही वीडियो मैंने बहुत दिनों बाद डाली है और आज इस वीडियो में हम लोग करने वाले अनबॉक्सिंग एंड डिटेल रिव्यू गेमडीएस की तरफ से आने वाला हर्मेस E3। तो ये एक शॉर्ट साइज़ का कीबोर्ड और इसका हम डिटेल रिव्यू करने वाले इस वीडियो में, तो इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना फ्रेंड्स। और दोस्तों, अगर आप गेमिंग एंड गेमिंग पीसी में इंटरेस्ट रखते हैं तो हम ऐसी कंटेंट हमारे चैनल पे बनाते हैं, और अगर आप इन सब चीज़ों में इंटरेस्ट लेते हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को जाके सब्सक्राइब करें एंड नोटिफिकेशन बिल को भी दबा दें, जिससे आपको वीडियोस के अपडेट सबसे पहले मिल जाएंगे। सो फ्रेंड्स, सबसे पहले तो मैं इसकी अनबॉक्सिंग कर लेता हूँ। और मैं अकेला हूँ अभी, तो मैं खुद ही कैमरा पकड़ के ये अनबॉक्सिंग करने वाला हूँ, तो थोड़ा डिफिकल्ट हो जाएगा। अरे ये देखो, डिफिकल्टी पहले से ही घुस गई है, ठीक है। सो बेसिकली ये हमने ऊपर का, अरे पहले बॉक्स देख लेते हैं। सो बेसिकली इस बॉक्स के ऊपर में क्या दिया हुआ है, 19 लाइटिंग इफेक्ट्स। तो यहाँ पे 19 लाइट के मोड्स मिल जाएंगे, RGB है, सारे एक स्विच का कलर हम चेंज कर सकते हैं। एंड यहाँ पे लिखा हुआ है फ्री स्विच पुलर, ओके, स्विच निकालने के लिए। एंड यहाँ पे गेमडीएस बता रहा है कि ये ब्लू, रेड एंड ब्लैक स्विच के कीबोर्ड इसके पास अवेलेबल है, आप अपने हिसाब से खरीद सकते हैं। तो बेसिकली ये जो मेरे पास जो कीबोर्ड है, मैकेनिकल कीबोर्ड, ये ब्लू स्विच वाला है। अभी बताऊँगा आपको ओपन करके। एंड इसके कीबोर्ड के ऊपर ज़्यादा कुछ है नहीं, बैकग्राउंड में थोड़ा और लिखा होगा, लाइक यहाँ पे सारी डिटेल्स दी है, स्पेसिफिकेशंस भी दिए हुए हैं। और यहाँ पे QR कोड है इसके यूज़र मैनुअल का। तो यूज़र मैनुअल इसके अंदर नहीं आता है, यूज़र मैनुअल आपको ऑनलाइन मिल जाएगा ये स्कैन करने के बाद। बेसिकली चलो सबसे पहले बिना टाइम वेस्ट की अनबॉक्सिंग करते हैं। तो यहाँ पे मैंने बॉक्स ओपन किया, यहाँ बिल इसको अलग रखते हैं। एंड चलो ये पहले देखते हैं ये बॉक्स के अंदर क्या है। आई गेस केबल रहना चाहिए। सॉरी कि मेरे पास मैं खुद ही कैमरा पकड़ के ये रिकॉर्डिंग कर रहा हूँ। इसके अंदर आप देख सकते हैं, इसके अंदर में बॉक्स के अंदर कुछ नहीं है। इसके अंदर सिर्फ एक केबल थी, ये वाली जो हमें USB केबल है। एंड ये रहा हमारा मैकेनिकल कीबोर्ड, इसको भी बाद में रखते हैं। और ये रहा हमारा की कूलर, ओके। तो बेसिकली कीबोर्ड रहा ये, फाइन। इसका साइज एज कम्पेयर टू अदर कीबोर्ड, जो मेरा प्रीवियस कीबोर्ड है उससे बहुत ज़्यादा छोटा है, बहुत ही ज़्यादा छोटा है। लाइक इतना छोटा कि मैंने एक्सपेक्ट नहीं किया था इतना छोटा होगा। सो दिस इज और कीबोर्ड जिसकी अनबॉक्सिंग हो चुकी है। इसके अंदर यूज़र मैनुअल नहीं मिलेगा, यूज़र मैनुअल हमें ऑनलाइन डाउनलोड करना पड़ेगा QR कोड स्कैन करके। एंड दिस इज़ और गेमडीएस E3 हर्मेस E3 कीबोर्ड। यार फील तो काफ़ी बढ़िया है। इसका जो बिल्ड क्वालिटी है ना, बैकग्राउंड पीछे से ऐसा दिखता है ये। एंड जो प्लास्टिक मटेरियल यूज़ हुआ है वो काफ़ी प्रीमियम क्वालिटी का प्लास्टिक मटेरियल यूज़ हुआ है। और जो कीज़ है वो भी काफ़ी बढ़िया है। एक की को हम रिमूव करके देख लेते हैं एक बार, ओके। सो इसको ऐसे करके हम निकाल के देख लेते हैं, ओके। सो यहाँ पे हमने कीज़ को निकाल दिया है। एंड ये रहा, यहाँ पे देख सकते हो आप, ये ब्लू स्विच है, ब्लू स्विच वाला कीबोर्ड है। अब मैं इसको फिर से वहाँ पे अटैच कर देता हूँ। सो बेसिकली ये यहाँ पे हम मैकेनिकल कीबोर्ड का एडवांटेज ये रहता है कि हम एक एक कीज़ को अपने हिसाब से हम रिमूव करके कोई डिफरेंट टाइप की भी कीज़ लगा सकते हैं, डिफरेंट कलर्स की, डिफरेंट थीम, किसी भी टाइप की थीम आप अप्लाई करके इस कीबोर्ड में चेंज कर सकते हैं। सारे की कैप्स हम निकाल सकते हैं और स्विच भी इवन चेंज हो जाती है कुछ खराबी होने पे। एंड बेसिकली साइज़ का कंपेयर करूँ तो मेरे पास जो मेरा पुराना कीबोर्ड है वो मैं दिखा देता हूँ आपको। ये रहा, ये मेरा ओल्ड वन, ये मेरा ओल्ड कीबोर्ड है। जूम क्यों हो जा रहे बाबा, जूम हो जा, जूम भी ठीक से नहीं हो रहा है ये, ओके। सो आप देख सकते हो ये मेरा प्रीवियस कीबोर्ड है, मैकेनिकल कीबोर्ड एंटी-स्पोर्ट MK3400। एंड ये मेरा न्यू कीबोर्ड है। बिकॉज मैंने सबसे यहाँ पे जब मैं गेम खेलता था तो मुझे साइज़ जो ये है डेस्क पे स्पेस है वो कम मिलता था। मेरा माउस बहुत बार कीबोर्ड में आके फंस जाता था। दैट्स व्हाई आई डिसाइडेड टू यूज़ स्मॉल कीबोर्ड, सो मैं अपनी डेस्क स्पेस को इफिशिएंटली यूटिलाइज कर सकूं। अब दोस्तों इसे अटैच करता हूँ पीसी में, देखते हैं इसके इफेक्ट्स कैसा दिखता है, लुक्स, फील एंड प्रीमियम कैसा आता है। और दोस्तों अभी साउंड की बात करूँ तो ये जो साउंड है ये देख लो, सुन सकते हो आप कि कैसा साउंड करता है। एज कम्पेयर टू माई प्रीवियस कीबोर्ड इसका जो साउंड है वो थोड़ा स्लाइटली कम है, बट ओवरऑल जो फील है वो काफ़ी प्रीमियम है। जो बिल्ड क्वालिटी पीस की वो काफ़ी बढ़िया है।
सो फ्रेंड्स फाइनली हमने इसको अपने पीसी से अटैच कर दिया है। यहाँ पे केबल कनेक्टर था तो ये अटैच करना है यहाँ पे, एंड अपना यूएसबी अपने सीपीयू में। एंड यहाँ पे जैसा कि आप देख सकते हो यार, बहुत ऑसम कीबोर्ड है। एंड वाइट कलर में तो लाइक भाई चार चांद लगा देगा। अगर आपका सेटअप आप वाइट पीसी असेंबल करते हो, वाइट थीम में आपका पीसी बनाना चाहते हो, तो ये कीबोर्ड तो भाई मैं रिकमेंड करूँगा। अगर ये कीबोर्ड लाइक जो फील दे रहा है एंड लुक्स जो आप प्रोवाइड करता है जिस प्राइस रेंज में, वो काफ़ी बढ़िया है। एंड जो फील यहाँ पे जो आ रहा है ना, वो काफ़ी प्रीमियम है। बोलना पड़ेगा गेमडियाज ने इसकी क्वालिटी बिल्ड के ऊपर काफ़ी ध्यान दिया है, और जो प्लास्टिक यूज़ हुआ है, वो जो मटेरियल है वो भी काफ़ी हार्ड एंड स्ट्रॉन्ग समझ में आ रहा है। एंड यहाँ पे ना थोड़ा मिनी कीबोर्ड है, सो आपको उसमें एक प्रॉब्लम ये हो सकती है, आपको बहुत सारे शॉर्टकट्स आपको लर्न करने होंगे, या फिर आपको आदत हो जाएगी यूज़ करने के बाद। और अगर आपको ज़्यादा ही प्रॉब्लम हो रही है तो आप इसका यूज़र मैनुअल को रेफर कर सकते हो। और यहाँ पे जैसे कि आप देख सकते हो, यहाँ पे जो लाइटनिंग इफेक्ट्स है वो टोटल 19 लाइटनिंग इफेक्ट्स हमें देखने को मिलते हैं। तो मैंने अभी जस्ट फिगर आउट किया कैसे लाइट चेंज करते हैं। तो यहाँ पे फंक्शन 2 बटन दबानी होती है एंड F9, देन सेकंड इफेक्ट चालू हो जाएगा। एंड ऐसे हमारे पास 19 लाइटनिंग इफेक्ट्स यहाँ पे देखने को मिलते हैं। तो 1 बाय 1 मैं आपको सारे बता देता हूँ। जैसे कुछ रैंडम इफेक्ट्स भी इसमें हैं, तो जैसे कि आप देख सकते हो। यहाँ पे टोटल 19 इफेक्ट्स, और भाई जो लुक ये प्रोवाइड कर रहा है यार, क्या ही बात करूँ मैं, बहुत ज़बरदस्त है, बहुत सेक्सी कीबोर्ड है। और स्मॉल साइज़ में इतना क्यूट लगता है ना, यानी भाई मेरे पास जवाब नहीं है। अगर आप एक मैकेनिकल कीबोर्ड सर्च कर रहे हो मिनी साइज़ में, और आपका प्राइस रेंज 3.5 to 4K है, तो ये कीबोर्ड मैं आपको रिकमेंड करूँगा। अगर अमेजोन से खरीदते हो तो आपको ये शायद महंगा मिल सकता है, 4.2K में 4200 रुपीज़ के आसपास में मिल जाएगा। लेकिन आप लोकल मार्केट से खरीदते हो तो शायद आपको ये 3600 या 3500 में भी मिल सकता है। और मैंने ये कीबोर्ड खरीदा है 3600 में। अगर आप इसी प्राइस पे खरीदना चाहते हो तो प्लीज़ मेरे कमेंट सेक्शन में जाके कमेंट करके आपको भी खरीदना है इतने प्राइस में, तो मैं आपकी हेल्प कर सकता हूँ कहाँ से खरीदना है। ठीक है, तो आपकी पूरी हेल्प कर दूंगा। जो भी पीसी से रिलेटेड कोई भी कंपोनेंट खरीदना है तो मैं आपको हेल्प कर दूंगा बेस्ट प्राइस पे। और दोस्तों यहाँ पे और मोड्स हम चेक कर लेते हैं। तो दिस मोड इज़ ऑल्सो गुड। ये सिर्फ पिंक होता है क्या, मुझे नहीं पता, इसमें कुछ और चेंज आएगा, बट दिस लुक्स सिक। पिंक लड़कियों के लिए फेवरेट कलर, लाइक इन लोगों ने डिफरेंट मोड दिया है पिंक। आई डोंट नो, मुझे उतना नहीं पसंद, बट यहाँ पे काफ़ी बढ़िया लग रहा है ये। एंड मोर ओके, होस्टिंग सब इसमें सारे फीचर्स है, गेमिंग कीबोर्ड के सारे फीचर्स इसमें अवेलेबल है, आप देख सकते हो। और जो साउंड जो ये जनरेट कर रहा है ना, साउंड जो आ रहा है इसका ब्लू स्विच का, वो भी काफ़ी यानी लाइक बहुत ज़्यादा ये है, बढ़िया है। लाइक आप देख सकते हो आपको इसका जो साउंड है कैसे आ रहा है। ब्लू स्विच होने की वजह से थोड़ा और ज़्यादा साउंड लाउड है। अगर ब्राउन होता तो इसका साउंड जो है वो और कम होता। ठीक है, मैंने ब्लू स्विच ही खरीदा बिकॉज मुझे ब्लू स्विच का साउंड अच्छा लगता है। और इसमें जो कीज़ यूज़ हुई है वो है कुछ चाइनीज़ है जो इसने चेरी MX की कॉपी की है, बट आपको जो फील आएगा वो चेरी MX की जैसा ही फील आएगा। ये रियल चेरी MX कीज़ नहीं है, उसकी डुप्लीकेट कॉपी है, चाइनीज़ कॉपी है, कोई मुझे नहीं पता एक्चुअल नेम, बट जो भी है उसका जो फील है वो काफ़ी चेरी MX ब्लू जो स्विच आती है उनसे मिलता जुलता ही है। तो आप इससे बिल्कुल निराश आपको बिल्कुल नहीं होगे आप इसकी क्वालिटी से। ओवरऑल मेरे हिसाब से ये कीबोर्ड बढ़िया है, और जो लुक से प्रोवाइड कर रहा है तो भैया लाजवाब ही है। और भाई मजबूत है कीबोर्ड, आप देख सकते हो फुल मजबूत कीबोर्ड है। अगर किसी को फेंक के मार दूंगा ना तो उसकी टुकड़ी टूट जाएगी, इतना मजबूत है, लाइक हैवी है। ये कीबोर्ड मेरा बड़ा जो कीबोर्ड था, ये सेकंड मेरा बिग कीबोर्ड है, तो इस कीबोर्ड से इसका वेट अगर कंपेयर करूँ तो सेम वेट होगा, आई गेस सेम वेट होगा। ओके सो और कुछ मोड देख लेते हैं। ओके दिस इज ब्लू वन। ओके चलो इन्हें ब्लू डाला है, इसमें भी कुछ होस्टिंग लाइक अच्छा ओके ब्रीदिंग इफेक्ट है ये ब्लू कलर का। एंड दिस इज बेस्ट वन, ये बेस्ट मुझे लगा इफेक्ट ओवरऑल। सो आप देख सकते हैं कैसा लग रहा है ये, एंड मुझे कमेंट करके बताइए आपको कैसा लगा ये कीबोर्ड। अगर आप खरीदना चाहते हो कोई कीबोर्ड इस प्राइस रेंज में तो भाई गेमिडास E3 हमेशा आप खरीद सकते हो, मैं रिकमेंड करूँगा आपको। और दोस्तों मैं जैसे कि पता है आपको कि मैं बहुत दिनों बाद ये वीडियो डाली है, तो प्लीज़ यार थोड़ा सपोर्ट शो करो। और आप मेरे चैनल पे नए हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को जाके सब्सक्राइब करो और नोटिफिकेशन बिल को भी दबा दो, जिससे आपको वीडियोस के अपडेट सबसे पहले मिल जाएंगे। और दोस्तों मिलते हैं अगली वीडियो में, कहीं मत जाइएगा। थैंक यू सो मच, हैव अ नाइस डे।